स्वागत करते हैं दोस्तों आपका शिवा ऑटोमोबाइल में। दोस्तों आप देख रहे हैं बलेनो, जिसका कि सिलेंसर पूरी तरह गल के टूट चुका है। तो ये कस्टमर ने बांध रखा था उस साइड। अभी देख रहे हैं आगे से ऐसा है और पीछे से इस तरह से है। करना क्या था भाई, सिलेंसर को उतारा, दोनों तरफ से इसको काट दिया। उसके बाद आप देख रहे हो ऊपर से बोखली बनाई हमने पुराने सिलेंसर की, उसके ठोक दी। पहले इस तरफ ठोकनी, फिर उस तरफ ठोक दी, और उसके बाद भैया गैस वेल्डिंग कर दी और फिर हो गया भाई सिलेंसर एकदम बिंदास मजबूत। और इसकी लाइफ इतनी है ना जितने की आप सोच लो नए वाले की, क्योंकि इसको बोखले लगा के हमने ठोक दिया और यहाँ से मजबूत हो गया। यानी गला हुआ हिस्सा तो बचा ही नहीं। ये देखो वेल्डिंग होने के बाद हो गया बिंदास। अब पेंट करके इसको फिट करने का, तो ये हो जाएगा बिल्कुल नया। इसके बाद हम इसमें पेंट करेंगे। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।